उस्तो अगर आप यूटूब पर वीडियोज देखते हो तो आप असीज चलचलानी को जानते ही होंगे चलिए कुछ लोग होंगे जो शायद नहीं जानते होंगे लेकिन आपने श्यू का नाम तो जरूर सुना ही होगा अगर ये भी नहीं सुना तेरे भी कोई बात नहीं हम आपको असीज चलचलानी की लाइफ स्टैल के बारे में बात करेंगे लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप सीज चलचलानी की फैन हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो इस्टार्ट करते हैं वीडियो इनका रेयल नेम है सीज चलचलानी इक नेम अशूप एट ओफ वर्थ एट दिसेंबर 1993 इनका जन्म उलहस नगर महारास्ट्रा इंडिया में हुआ तो असीज चलानी की यूटूब केरियर के बारे में बात के लेते हैं दोस्तो असीज ने 2015 में एक वाइन्स वीडियो देखी और सोचा क्यों ना मैं वीडियो बनाऊ असीज ने वीडियो तो बनाई बट उस वीडियो गो असीज ने इस्टाग्राम और फेस्बुक पर अपलोड किया शुरुआत में इतने व्यूज नहीं आते थे और ओडियंस भी बुरा बाला कहती थी भी असीज ने हार नहीं मानी और काम करते चले गए फिर इन्होंने सोचा क्यों ना यूटूब पर वीडियो अपलोड की जाए और इन्होंने यूटूब पर चैनल ओपन कर लिया जिसका नाम इन्होंने शीज चलचलानी वाइंद रहा वैसा शीज ने चैनल 2009 में बनाया बट असीज ने अपने चैनल पर सबसे पहली वीडियो दिसेंबर 2014 को अपलोड किया और फिर असीज ने कभी पीछे मुड़के नहीं देखा तो दोस्तो असीज चलचलानी के फैमली के बारे में बात कर लेते हैं तो दोस्तो असीज चलचलानी की फैमली में 4 मेंबर हैं फादर का नाम अनिल चलचलानी है मदर का नाम दीपर चलचलानी और इनकी एक छोटी बेहन है उसका नाम उसकान चलचलानी है तोस्तो असीज चलचलानी की बाइक एंड कार कलेक्शन के बारें बात कर लेते हैं तो इनकी फ़र्ष्ट कार का नाम मरोती सुजु की डिजायर है जो कि इंडिया में इसका प्राइज आठ लाग रुपे है सेकिंड कार का नाम टोयेटो फोर्चुनर है जो कि इंडिया में 36 लाख रुपी की है ठटकार का नाम Mercedes-Benz है जो कि इंडिया में इसकी कीमत 42 लाख रुपे इन पर एक बाइक है जिसका नाम Royal Infine Thunder 1350 PC है जिसकी कीमत इंडिया 1,70,000 रुपे तो दोस्तो असीर चलचलानी की इंकम की बात कर लेते हैं असीर चलचलानी एक वहीने में 25 से 30 लाख रुपे अराम से कमा लेते हैं और इनकी नेट वर्थ लगबख 25 करोर रुपीज है तो ये थी असीर चलचलानी की लाइफ स्टाइल वीडियो अगर आपको असीर चलचलानी की लाइफ स्टाइल पसन आई तो पिलीज वीडियो को लाइक करना न भूले और रोस फैक्ट यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले